अगले चाह दे शरे आओ अब तेज मार जाओ तो और भाई बात की हाल है? ठीक है। मैं पिछली बार ऐसी आया था। हाँ कोई ना तू पर हम निकल जा के लेंदे आग लाने का वाल लंबा है। हाँ तू डिंग होया पई हुंदा रात डिंगी होई पई हुंदी ए मोड़े ना वीडियो वाला सारा कसूर ए ना तुम्हें पूछ लेना हुणे ए तैयार करें ता लत मेरी क्यों डिंगी विच रख देना
ਇੱਥੋਂ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲ ਪੈਂਦਾ ਤੇਲ बैठो ऊपर का अगले चार इशारे आओ आगे तेज मार जाओ तो सट